इधर का थैंक यू थैंक यू। मैं सूरज, शाम के अभी 6 बज चुके हैं। मैं और अमरी मुंबई के लिए आए थे। कल रात को 4:30 पौने 6 बजे तक रूम पे पहुंचे हम लोग। 4:30 बजे मुंबई को टच हुए। इसके बाद सोचा चलो कहाँ पे चलते हैं, तो मेरे दोस्त ने बताया कि भाई एलिफेंटा केव्स जो है बहुत ही अच्छी जगह है देखने के लिए। अभी एक्चुअली हम रिटर्न जा रहे हैं हम लोग। तो ये नज़ारा है कि जब अपन रिटर्न जाते हैं एलिफेंटा केव्स से मुंबई सिटी की ओर, यानी कि गेटवे ऑफ इंडिया की ओर, तो शांत सी जगह है। अभी 6 बज चुके हैं सुबह। इसी टाइम पे हम मुंबई में पहुँचे तो अभी तकरीबन 12 घंटे हो चुके हैं। एक्चुअली मज़ा आया हमें। मुझे थोड़ी खांसी हो चुकी है, आई डोंट नो व्हाई। एंजॉय किया। अमरी जो कि बिहार से बिलोंग करता है उसके यहाँ पे तो नदियाँ तो बहुत सी है लेकिन समुंदर नहीं है, तो वो देखने में उसको थोड़ा बहुत मज़ा आया। मैं 2-3 बार आ चुका है एक्चुअली। 6-7 महीने यहाँ पे बिताए है, जॉब वगैरह जो किया था मैंने यहाँ पे 6 महीने तक। सो उसके बाद 6 महीने तक मैंने केव्स वगैरह नहीं देखी थी, जस्ट गेटवे ऑफ इंडिया तक पहुँचा था। उसके आगे आने का अभी मौका ही नहीं मिला, लेकिन आज स्पेशल जस्ट हम घूमने के लिए आए थे। बस तो फिर इस हिसाब से अभी घर पे जा रहे हैं अमरी, और इधर मैं हूँ, दिस इज सूरज। और फिर अभी थोड़ी देर में पहुँचेंगे घर पे। हाँ, थोड़ा एक बात बताना चाहता हूँ, हम फोटो यूट्यूब पे शेयर तो करना चाह रहे हैं, मे भी कर भी देंगे, वीडियोस भी कुछ करेंगे। जैसे कि मैंने कहा कि मेरे दोस्त ने कहा नरेंद्र ने कि हम नेक्स्ट सैटरडे संडे माथेरान भी जा रहे हैं, और ये संडे सैटरडे मुंबई में घूमने जा रहे हैं। फिर से अभी मरीन ड्राइव भी जाने की सोच रहे हैं, वहाँ पे भी कुछ क्लिप्स वीडियोस फोटोज़ डालेंगे। सो मुझे बुरा लग रहा है ये स्पॉट पे आके, जो 180 का मैंने टिकट जो खरीदा था ये स्पॉट तक पहुँचने के लिए, तो वो तो सही निकला एकदम। आई मीन 180 की तो मज़े आ गए, रोड पे जाने आने में बहुत मज़ा आया। लेकिन जो ऊपर जाने के बाद हर जगह पे चेक पोस्ट लगाए लिए इन्होंने, और पैसे खरीदना शुरू कर दिया। जैसे कि 10 रुपये और ट्रेन के 5 मिनट नहीं चली वो ट्रेन, और उसके 10-20 रुपये ले लिए टाइम पास के लिए। वो गलत किए इन लोगों ने। उसके बाद 30 रुपये वो फंडर है, कुछ खास नहीं है लेकिन फिर भी एक बार देख लेनी चाहिए आपको, अगर मज़े आते हो कुछ जाने के लिए। ये अच्छी बात है आपके लिए कि मुंबई में रहते हो और आप मज़े कर सकते हो, तो ठीक है। उसके बाद अंदर जाने के लिए 30 रुपीज़ फिर से एंट्री फी है, 5 रुपये, और चेक पोस्ट पे है 10 रुपये की ट्रेन। तो ये थोड़ा गलत है। तो आज मुझे यहाँ पर रेटिंग मैं इसको ऑल ओवर मुंबई के जितने भी स्पॉट्स हैं उनके हिसाब से देना चाहूँगा। तो आउट ऑफ 10 मैं सिर्फ इसको 6 देना चाहूँगा। अगर आप सैर करना चाहते हैं मुंबई में पानी से, बोट से, तो 10 आउट ऑफ 10। लेकिन अगर आप पूरा एलिफेंटा केव्स के आने के बाद अगर आपको चाहिए रेटिंग, तो इट जस्ट 6। सो दैट्स इट फॉर नाउ। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, मैं सूरज और मेरा दोस्त अमरी के साथ।